हमारे कायद हमारे कायद हमारे कायद करे फरिश्ते तेरी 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 करे फरिश्ते तेरी हिफाजत हमारे कायद रहो सलामत हमारे कायद रहो بسم الله الرحمن درود شریف پڑھ لیجیے اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا محمد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الشهر شهر الصبر والصبر ثوابه الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الشهر شهر المواساة أو كما قال عليه الصلاة والسلام उठ शेर मुजाहिद होश में आ तामीर खिलाफत पैदा कर उठ शेर मुजाहिद होश में आ तामीर खिलाफत पैदा कर क्यों फिरके फिरके होता है अब एक जमात पैदा कर इस्लाम का दम जब भरता है फिर कुफर से क्यों तू डरता है या तो इस्लाम का नाम न ले या शौक शहादत पैदा कर
صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم۔ بہت ہی قابل صد احترام میرے نوجوان دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، سب سے پہلے تو ہم اللہ کے اس احسان پر، اس انعام پر بے انتہا شکر ادا کریں کہ اس خالق نے، اس مالک نے اس سال کا رمضان ہم سب کو نصیب فرمایا۔ میں دعا کے الفاظ کہوں گا، تمام لوگوں نے آمین کہنا، میں اس لیے آمین کہلواتا ہوں کہ نہ معلوم اللہ رب العزت کس کی آمین کو قبول کر لے۔ میرے مولا، اس سال کا رمضان تو نے ہم سب کو عطا کیا، نصیب کیا۔ خداوندہ اس سال کی شب قدر بھی تو ہم سب کو نصیب فرما۔ زور سے کہہ دو میرے مولا، اس سال کی لیلۃ الجائزہ انعام کی رات بھی، اور اس سال کا خوشیوں کا دن، عید کا دن، جس دن تو فرشتوں کو گواہ بنا کر کہتا ہے کہ اے فرشتوں تم گواہ رہنا، میں نے رمضان کے روزوں کے، رمضان کی تراوی اور رمضان کی عبادتوں کے بدلے میں نے اپنے بندوں کی مغفرت کر دی۔ میرے مولا، وہ دن جس دن تو خوش ہو کر یہ کہتا ہے، میرے مولا وہ عید کا دن بھی تو ہم سب کو نصیب فرما۔ دوستو، آج یقین مانو بڑا اچھا لگا، بہت دنوں کے بعد، تقریباً یہ تیسرا سال ہے، دو سال تک تو کورونا نے ملنے نہیں دیا، ہے نا بھائی؟ دو سال تک کورونا نے ملنے نہیں دیا۔ بڑا عجیب منظر تھا، پیچھے کے دروازے سے آ رہے تھے، چپل بھی چھپا رہے تھے، ہے نا، کہ باہر زیادہ پبلک نہ دکھے، تو بڑا عجیب ماحول تھا۔ لیکن اس سال اللہ نے ہم پر احسان کیا، کہو بے شک، ہاں اللہ کا کرم ہوا کہ اس خالق نے، اس مالک نے اس سال کا رمضان ہم کو پوری خیریت کے ساتھ نصیب کیا۔ اور میں آپ کو بتاؤں مولانا، آج آپ لوگوں کے پیچھے تراوی پڑھ کر دل خوش ہو گیا۔ جس طریقے سے یہ ہمارے حفاظ نے قرآن کی تلاوت کی ہے تراوی میں، قرآن کی جو تلاوت، کالی پھول والوں میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ اتنے اچھے سے قرآن سن رہے ہو، ورنہ ہم تو پورے ہندوستان میں گھوم رہے ہیں۔ سمجھ گئے آپ اشارہ؟ اللہ کی قسم، کچھ حفاظ تو اتنا توہین کرتے ہیں، اتنی بے عزتی کرتے ہیں قرآن کی کہ میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایسا قرآن سننے سے اچھا ہے کہ علم طرح سے آپ قرآن پڑھ لیں، تراوی پڑھ لیں، یہ زیادہ بہتر رہے گا۔ لیکن آج کالی پل والو، جس طریقے سے آپ کے جو بھی تھے چار پانچ حفاظ قرآن مبین، جس انداز میں آپ لوگوں نے قرآن پڑھا ہے مولانا، دل سے دعائیں نکل رہی تھی، اللہ تعالیٰ آپ کے حفظ میں، آپ کے قرآن میں، آپ کی یادداشت میں، آپ کے پڑھنے کے انداز میں اللہ تعالیٰ اور برکتیں نصیب فرمائے۔ میں تو سوچ بھی رہا تھا کہ اے کاش کے صورت میں گھر ہوتا تو کالی پل میں ہی تراوی پڑھتا۔ سمجھ رہے آپ، بہت اچھا قرآن پڑھے ہیں اور ٹھہر ٹھہر کر پڑھے ہیں، اور یہ قرآن کا حق ہے میرے بھائیو، یہ قرآن کا حق ہے کہ اس کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھا جائے۔ بعض جگہ پر میں نے حافظوں سے پوچھا کہ بھئی آپ اتنا تیز کیوں پڑھ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب یہ پبلک کی خواہش ہے۔ کیا کہتے ہیں؟ پبلک کی خواہش ہے، اس لیے ہم کو کیا کرنا پڑ رہا ہے، قرآن تیز پڑھنا پڑ رہا ہے۔ لیکن الحمدللہ یہاں کی پبلک کی بھی خواہش ہے کہ آرام سے پڑھا جائے، آرام سے سنا جائے، اور یہ قرآن کا حق ہے کہ اس کو اسی طریقے سے پڑھا جائے۔ ورنہ قرآن کا سننا تو سنت ہے، قرآن کا سننا سنت ہے، لیکن جب قرآن سمجھ ہی میں نہیں آیا تو کہاں سے سنت ہے؟
بعض حافظ ایسا لگتا ہے کہ جیسے بلٹ ٹرین, کون سی ٹرین جو ابھی گجرات میں آنے والی ہے. میں نے پرسوں ایک جگہ قرآن پڑھا, اللہ کی قسم دل چاہ رہا تھا کہ گھر پر جا کر سو جائے تو زیادہ ثواب ملے گا, لیکن کیا کرے مجبور تھے پڑھ لیے. لیکن آپ نے جس طریقے سے یہاں پر قرآن سن رہے ہیں, میں کالی پل والوں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ بہت خوش نصیب ہے کہ آپ کو اس طرح تراویح سننے کا اور پڑھنے کا موقع مل رہا ہے. خیر آئیے, عشاء کے بعد کا وقت جو ہے بڑا بھاری وقت ہوتا ہے, میں زیادہ تو نہیں بول سکتا ہوں, لیکن یہاں پر صرف بات یہاں سے شروع کروں گا کہ میرے دوستو یہ اللہ کا احسان ہے کہ اس نے اس سال کا رمضان ہم کو دے دیا. اور ایک رمضان کتنا قیمتی ہوتا ہے, صرف اس بات سے آپ اندازہ لگائیں, اس جملے سے آپ اندازہ لگائیں کہ بخشا بخشایا رسول, بخشا بخشایا نبی, بخشا بخشایا نبی اللہ سے 2 مہینہ پہلے سے رمضان مانگتا تھا. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا الی رمضان, نبی مانگتے تھے 2 مہینہ پہلے سے کہ اے اللہ تو ہمارے رجب میں برکت عطا فرما, اے اللہ تو ہمارے شعبان میں برکت عطا فرما, وبلغنا الی رمضان, اور میرے مولا ہم کو رمضان تک پہنچا دے. کتنے ہمارے رشتہ دار ایسے ہوگے, میں سمجھتا ہوں کہ کئی خاندان ایسے ہیں کہ جن کے رشتہ دار اس 2 سالوں میں کورونا کی وجہ سے دنیا سے رخصت ہوئے ہیں. پچھلے سال کچھ ایسے لوگ تھے جو موجود تھے, وہ آج نہیں ہیں. میں باڈولی میں تھا یا کہیں پر تھا تو مجھے بتایا گیا کہ یہاں پر کہیں پر ایک گاؤں ہے دہی گام, تو مجھے بتایا گیا کہ ایک جوان بچہ ہے اس کا نام محمد ہے اور وہ بڑا میرا دیوانہ ہے, جلگاؤں بھی وہ مجھ سے ملنے آیا ہے. مجھے بتایا گیا کہ وہ جو آپ کا ایک فین ہے محمد, اس کے گھر کے تمام لوگ کورونا میں انتقال کر چکے ہیں, وہ اکیلا بچا ہے. تو ایسے کتنے لوگ دنیا سے گئے ہیں, ہے نا, 3 لہریں ختم ہو گئی, اللہ کا احسان ہے ہم بچے ہیں, سن رہے ہیں کہ چوتھی بھی آنے والی ہے, ہے نا, اللہ کرے کہ چوتھی ہمارے ملک کے حاکموں پر آ جائے. ارے بولو زور سے آمین. ہم بچے ہوئے ہیں, لیکن میرے یاروں میں کہوں گا کہ قدر کر لو, اللہ نے رمضان دے دیا, رمضان اللہ کی جانب سے انعام ہے. پیارے آقا نے فرمایا کہ اگر ایک رمضان بھی کسی خوش نصیب کو مل جاتا ہے, ایک رمضان بھی کسی خوش نصیب کو مل جاتا ہے تو پیارے آقا نے فرمایا کہ وہ ہزاروں سال کی عبادتوں کا ثواب اپنے دامن میں سمیٹ لیتا ہے, ایک رمضان. اور آج اللہ کا شکر ہے کہ تقریباً آدھا رمضان ہمارا گزر گیا ہے, لیکن میں ایک دعا بتاتے ہوئے آپ کو آگے بڑھوں گا کہ یارو بھروسہ نہیں ہے کہ شب قدر ملے گی یا نہیں ملے گی, بھروسہ نہیں ہے کہ لیلۃ الجائزہ انعام کی رات ملے گی یا نہیں ملے گی, یہ یقین نہیں ہے کہ عید کا دن مغفرت کا خوشیوں کا دن ملے گا یا نہیں ملے گا. اس لیے چلتے پھرتے ابھی میں تمام جوانوں سے کہہ رہا ہوں کہ گاڑی پر جا رہے ہو گانے مت گنگنانا, گیت مت گاتے جانا, کوئی موسیقی مت سنتے جانا, اگر گاڑی پر بھی جا رہے ہو تو زبان پر ایک ہی لفظ رکھنا, اے اللہ اے اللہ, پورا رمضان خیر و برکت کے ساتھ نصیب فرما. مانگنا مانگنا اللہ سے. اور وہ ایک رات, وہ ایک رات میں نے ابھی وتر کی 3ری رکعت میں پڑھا, اور میں اکثر وہ سورہ پڑھتا رہتا ہوں, وہ وتر کی 3ری رکعت میں پڑھا میں نے جو انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. او اللہ کے بندو سمجھ لو اس بات کو کہ اللہ نے اس امت کو لیلۃ القدر انعام کے طور پر دیا ہے, کیونکہ اس امت کو عمر نہیں ملی ہے. نبی نے فرمایا ہے
कि ये रात अल्लाह ने इनाम के तौर पर दिया है और ये रात कितनी कीमती है कि मेरी बहनें भी मेरी बात को सुन रही है। मैं बहनों से भी कहूंगा कि ये रात बड़ी कीमती है, अल्लाह ने स्पेशल पूरी की पूरी सूरत इस रात के बारे में उतारा और अल्लाह ने बड़े बड़े निराले अंदाज में अल्लाह ने कहा इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल कद्र। ओ मेरे बंदो, ये रात ऐसी रात है कि हमने अपनी किताब को इसी रात में उतारा। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, मेरे बंदो तुम जानते हो कि वो रात क्या है लैलतुल कद्र। फिर अल्लाह ने खुद जवाब दिया कि लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर, कि ये रात हजारों महीनों से अफजल है। अब इस रात की भी अहमियत इस बात से समझ सकते हैं कि बख्शा बख्शाया नबी इस रात को तलाश करने के लिए, हासिल करने के लिए, इस रात को ढूंढने के लिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में 10 दिनों का एतिकाफ किया है। 10 दिन और 10 रातें अल्लाह के घर में नबी बैठ जाते थे, एतिकाफ कर लेते थे कि किसी भी तरीके से ये रात मिल जाए, है ना। तो ये रात में कोई तो खास बात होगी, अरे बोलो भाई, कोई तो खास बात होगी इस रात में कि नबी ढूंढता था। अब मैं थोड़ा सा अल्लाह के घर में हम बैठे हैं, मुझे थोड़ा हाथ उठाकर थोड़ा सा ऐसा मुझे भी खुशी होगी, अच्छा लगेगा कि मेरा आज का आना कबूल हो गया, बाबरकत हो गया। हाथ उठाकर बताओ कि कौन कौन इस रात को ढूंढेगा, तलाश करेगा। दोनों हाथ उठा के बताओ, माशाल्लाह। अच्छा, ये रात अपनों को मालूम कहां मिलेगी? भागल में। कहां मिलेगी? भागल में, नहीं तो रांदेर में भी मिल सकती है। वहां क्या मिलता है? खोसा, क्या बोलते हैं? खाउसा, है ना, है ना। तो हो सकता है कि ये रात वहां भी मिल सकती है, रांदेर में, है ना। यही ढूंढना है ना रात को, अपनों को पूरे चौराहों पर ढूंढना है, अल्लाह करे कि कहीं ना कहीं तो मिल जाए। नहीं, मैं बिल्कुल सादे अंदाज में आपको समझा रहा हूं कि यारो, अल्लाह ने रमजान इनाम के तौर पर दिया है, ये रात इनाम के तौर पर दिया है। तो जो अखीर अशरा आएगा ना, प्यारे आका ने फरमाया कि इस रात को ढूंढने के लिए एतिकाफ करो, और एतिकाफ नहीं कर सकते तो कम से कम नबी पाक ने फरमाया कि अखीर अशरे की ताक रातों में इसे ढूंढो, तलाश करो। और उसके ढूंढने का तरीका यह है कि देखो, तरावी तो पढ़ रहे हो, अल्लाह का एहसान, थोड़ा सा आधा एक घंटा अगर आपने रोजाना एक्स्ट्रा निकाल कर नवाफिल पढ़ लिया, नमाजी पढ़ लिया, जिक्र कर लिया, कुरान की तलावत कर लिया, दुरूद शरीफ पढ़ लिया, अस्तगफार कर लिया, और हर रात का एक घंटा भी अगर आपने एक्स्ट्रा इस नियत से गुजार लिया तो इंशाअल्लाह रात कहीं नहीं जाएंगी, हिस्से में जरूर आ जाएगी। कहो इंशाअल्लाह, है ना। मस्जिद में रहो एक घंटा, या घर में चले जाते हैं तो घर में बैठ जाओ, क्यों, थोड़ा सा घर के किसी कोने में मुसल्ला बिछा लो, थोड़ी सी इबादत कर लो, थोड़ी सी नफिल पढ़ लो, क्योंकि नहीं मालूम अगला रमजान मिलेगा या नहीं मिलेगा, नहीं मालूम अगली बार शबे कदर मिलेगी या नहीं मिलेगी, नहीं मालूम ईद का दिन मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये मुफ्ती हारून जो आज आपके सामने बोल रहा है, पलाने मेरा पलाने कि कल मैं नवसारी जाऊंगा, अब रमा जाऊंगा, परसों व्यारा जाऊंगा, फिर नवापुर होते हुए जलगांव जाऊंगा, लेकिन मुझे खुद को पता नहीं कि यहां से जाऊंगा या नहीं जाऊंगा, है ना। रमजान अल्लाह का इनाम है, और देखो कितना कीमती इनाम है। मैं सारी चीजें आपके सामने रख रहा हूं, खुलासा पूरा के पूरा आपके सामने रख रहा हूं कि कितना कीमती है रमजान, कि रमजान में अल्लाह खुद इतना खुश होता है, इतना खुश होता है कि अल्लाह कहता है मेरे बंदे तू नफिल अदा कर, मैं फर्ज का सवाब दूंगा, तू फर्ज अदा कर, मैं 70 फर्जों का सवाब दूंगा, है ना। तो कितना कीमती है रमजान, अल्लाह खुश है, है ना। रहमतों का बरकतों का दरिया बह रहा है, अल्लाह खुश है, अल्लाह बहाने बहाने से देना चाह रहा है। और आज भी मैं देख रहा हूं कि रमजान की भी जैसी कदर होना चाहिए थी, आज भी उम्मत इसकी कदर नहीं समझ रही है। रमजान में एक इबादत ऐसी है,
ایک عبادت ایسی ہے، ایک عمل ایسا ہے کہ جس کے بارے میں اللہ نے اپنے نبی کی زبان سے کہلوایا کہ اے محمد کہہ دو، اے محمد کہہ دو، کیا کہہ دو؟ الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے، روزہ میرے لیے ہے، وانا اجزی بہ، اور روزے کا بدلہ میں دوں گا، اور دوسرے الفاظ ہے اجزا بہ، اے محمد کہہ دو روزے کا بدلہ میں خود ہوں۔ تو کتنا پیارا عمل ہے، لیکن میں آج دیکھ رہا ہوں مولانا، میں ساری چیزیں تھوڑی تھوڑی ٹچ کرتے ہوئے جا رہا ہوں تاکہ پورا خلاصہ آ جائے رمضان کا۔ آج میں دیکھ رہا ہوں کہ روزہ اتنا مقبول عمل ہے، اتنا پیارا عمل ہے کہ اللہ کہتا ہے روزے کا بدلہ میں خود ہوں۔ لیکن آج بھی میں کئی جوانوں کو، ہٹے کٹے جوانوں کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ بہانے بہانے سے روزہ چھوڑ رہے ہیں، ہٹے کٹے جوان ہیں، روزے چھوڑ رہے ہیں۔ او یارو، او کالی پل والو، او سورت والو، اس بات کو سن لو کہ روزہ کتنا بڑا عمل ہے اور کتنی پیاری عبادت ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں صحابہ کی زندگی کو تو پتہ چلتا ہے کہ صحابہ نے جنگ کے میدان میں بھی روزے نہیں چھوڑے ہیں۔ ابھی چار دنوں کے، تین دنوں کے بعد 17 رمضان آئے گا۔ کتنا؟ 17 رمضان کو معلوم ہے کیا ہوا تھا؟ ارے بولو، جنگ بدر، غزوہ بدر۔ 17 رمضان کو غزوہ بدر ہو رہا ہے، رمضان کا مہینہ ہے، عرب کی سخت گرمی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ تم چاہو تو اللہ کی جانب سے اجازت ہے، جنگ کے موقع پر روزہ چھوڑ سکتے ہو، بعد میں قضا کر لینا، بعد میں رکھ لینا۔ لیکن احادیث میں ملتا ہے کہ جب دوسرے دن صحابہ سے حضور نے پوچھا کہ بتاؤ کس کس نے روزہ چھوڑا ہے، کس کس نے نہیں رکھا ہے، کوئی صحابی ایسا نہیں جس نے روزہ نہ رکھا ہو۔ حضور نے پوچھا روزہ چھوڑا نہیں، اجازت تو تھی ایسے موقع پر چھوڑنے کی، بعد میں قضا کر لیتے۔ تو صحابہ کہہ رہے حضور ہم نے آپ کی ہی مبارک زبان سے سنا ہے کہ رمضان کا ایک روزہ اگر چھوڑ دیا تو زندگی بھر بھی پھر روزے رکھتا رہا، قضا کرتا رہا، تو رمضان کے روزے کا مقابلہ اور بدلہ نہیں ہو سکتا ہے۔ تو صحابہ نے جنگ کے میدان میں روزہ نہیں چھوڑا، کیوں؟ اور آج مسلمان ہٹے کٹے جوان بہانے بہانے سے روزہ چھوڑ رہے ہیں۔ میں ابھی اے سی فرسٹ کلاس میں آ رہا تھا، اے سی فرسٹ کلاس میں، میں نے دیکھا کہ میرے سامنے ایک فیملی بیٹھی ہے، نندروار اسٹیشن آیا، وہ بھی بڑے گھر کے، تو اے سی فرسٹ کلاس میں بیٹھے، نندروار اسٹیشن آیا، دو جوان اس فیملی کے نیچے اترے، فرسٹ کلاس مازا کی بوتل، کیلے، چپس اور نمکین سب لے کر آئے اور زبردست انداز میں کھائے۔ میں نے کھانے کے بعد دھیرے سے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ تو مسلمان لگ رہے ہیں، تو کہا کہ ہاں الحمدللہ۔ تو میں نے کہا الحمدللہ روزہ نہیں رکھے آپ نے؟ تو وہ مجھ سے کیا کہہ رہے ہیں، سنو، وہ غور سے سنو، وہ مجھ سے کہہ رہا ہے، جوان فوراً جواب نہ دیتے ہوئے اس نے اگلا سوال مجھ سے پوچھ لیا کہ آپ تو چہرے وہرے سے، لباس سے مولانا لگ رہے ہیں۔ میں نے کہا الحمدللہ مفتی بھی ہوں۔ تو کہا کہ عجیب مفتی ہیں آپ، آپ کو مسئلہ نہیں معلوم ہے کہ سفر میں روزہ چھوڑ سکتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں یہ مسئلہ تو معلوم ہے کہ سفر میں روزہ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اے سی فرسٹ کلاس میں بھی چھوڑ سکتے ہیں یہ نہیں معلوم ہے، روزے چھوڑ رہے ہیں، معمولی معمولی بہانے سے روزہ چھوڑ رہے ہیں۔ او خدا کے بندو، آؤ اب میں کچھ ضروری باتیں آپ کو بتاؤں گا، صرف رمضان کی بنیادی چیزیں، بیسک چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں کہ دیکھو رمضان اللہ کا قیمتی انعام ہے، دوبارہ ملے گا نہیں ملے گا، اگلے سال ملے گا نہیں ملے گا نہیں معلوم۔ خدا کے بندو روزے جتنے بھی مل رہے ہیں قدر کر لو، بڑی مقبول عبادت ہے۔ اللہ نے کہا کہ روزے کا بدلہ میں خود ہوں۔ اچھا بتاؤ جب خدا ہی مل گیا تو کچھ بچا؟ ارے بولو کچھ بچا؟ جب رب ہی اپنا ہو گیا، رب راضی، ارے بولو رب راضی، تو سب راضی۔ اور روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ رب کہتا ہے میں اتنا راضی کہ اس کا بدلہ میں خود ہوں، اس کا بدلہ میں خود ہوں۔
इसलिए मैं एक जुमला और कह रहा हूं कि रमजान अल्लाह से दोस्ती का महीना है, अल्लाह से इश्क का महीना है, अल्लाह से ताल्लुकात बनाने का महीना है। अल्लाह बहुत खुश है, अल्लाह बहुत खुश है रोजों के बदले, तरावी के बदले, इबादतों के बदले। उसको राजी कर लो, जितना मौका अल्लाह दे रहा है इसको गनीमत जान लो। और फिर एक और जुमला मैं कहूंगा कि ये रमजान है ना, अल्लाह से इश्क का मौसम है, अल्लाह से दोस्ती का मौसम है। और मेरा मानना है मौलाना, मेरा मानना है कि अगर मुसलमान ने इस रमजान में अल्लाह से दोस्ती कर लिया और फिर जब दोस्त बन गया तो उसूल है कि दोस्त दोस्त की बात को टालता नहीं है ना, उसूल दोस्त दोस्त की बात को टालता नहीं। क्यों? दोस्त दोस्त की बात को सुनता है। सुन लो मुसलमानों, दोस्त दोस्त की बात को सुनता है। मैं एक इशारा करने जा रहा हूं कि ये जितने हालात है ना, अल्लाह की कसम कोई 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 किसी किस्म के मुश्किलात नहीं आ सकती है। अगर हमने इस रमजान में अपने रब को राजी कर लिया तो ये शैतान जितनी शरारतें कर रहे हैं, अगर अल्लाह की कसम खाकर कह रहा हूं कि अल्लाह को राजी कर लिया और थोड़ा सा हाथ उठा लिया और कह दिया कि मौला ये बेवकूफी कर रहे हैं, ये जुल्म कर रहे हैं, ये नफरतों का माहौल बना रहे हैं, ये दुश्मनियों का माहौल बना रहे हैं, ये खून खराबे कर रहे हैं, मेरे मौला जालिमों को नीस्त नाबूद फरमा, जालिमों के जुल्म से, कातिलों के कत्ल से, शरीरों की शरारत से हिफाजत फरमा। यकीन मानो अल्लाह यहां से फर्श से आवाज निकलेगी और सीधा कहां जाएगी? अर्श पर जाएगी। क्यों? और यकीन मानो अल्लाह मदद के लिए तैयार है। जी हां, अल्लाह वो आज, वो अल्लाह आज भी है जो बदर में था, वो अल्लाह आज भी है ना जो फतेह मक्का में था, वो अल्लाह आज भी है जिसने हर वक्त ईमान वालों की मदद किया है। ये हालात से आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं। ये कितने ही चाल चलें, कितने ही मंसूबे बनाएं, ये कितने भी प्लान बनाएं, ये कितने भी साजिशें करें, वो कुरान की आयत क्या है मौलाना? अल्लाह क्या कहता है? वमकरू वमकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह कहता है ये चाल चलते हैं, ये मंसूबे बनाते हैं, ये प्लान बनाते हैं, ये साजिशें बनाते हैं। अल्लाह कहता है ये नहीं जानते वल्लाहु खैरुल माकिरीन, सबसे बेहतरीन प्लान बनाने वाला बोलो कौन है? अल्लाह। देखो थोड़ा ईमान ताजा हो जाएगा, थोड़ा बोलते जाना, सबसे बेहतरीन प्लानर बोलो कौन है? अल्लाह। जिंदगी किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। मौत किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। नफा किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। नुकसान किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। कोरोना किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। कोरोना का लाना किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। कोरोना का भगाना किसके हाथ है बोलो? अल्लाह। तो फिर इनके हाथ में क्या है? अरे बोलो, कुछ नहीं है। इनके हाथ में चाय का प्याला है, समझ रहे आप? इनके हाथ में कुछ नहीं, इनकी हैसियत सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं है। और इस वक्त मैं पूरे मुल्क में जहां जा रहा हूं, मेरे बड़ों ने मुझसे कहा है कि बेटा हारून जहां भी जा रहे हो इस वक्त मुल्क के मुसलमानों को हौसला दो, क्योंकि यह कौम मायूस हो चुकी है, हालात ऐसे बन गए हैं। बल्कि आप सुनेंगे तो ताज्जुब करेंगे, नौजवानों तुम सोशल मीडिया पर रहते हो, तुम व्हाट्सएप पर रहते हो, तुम फेसबुक देखते हो, तुम ट्विटर देखते हो, मैं आपसे कह रहा हूं आज मुझे कई जवान मिले, बाडोली में भी मिले, कुछ वलसाड़ में भी मिले, और मैंने लोगों की बातों का अंदाजा लगाया तो हर एक के दिमाग में एक ही बात है, मुफ्ती साहब क्या होगा, मुफ्ती साहब क्या होगा। तो मैं कह रहा हूं वही होगा जो मंजूर है, वही होगा जो मंजूर है खुदा, कुछ नहीं होगा। अल्लाह जो चाहेगा, बोलो अल्लाह जो चाहेगा वही होगा। हमारा ईमान है कि दरख्त का पत्ता भी खुदा के हुक्म के बगैर नहीं हिलता।
मैं आज आपकी मायूसी दूर करने के लिए ये बात कह रहा हूं कि सिर्फ अपना ईमान मजबूत बना लो, अपना रिश्ता, अपना ताल्लुक अल्लाह से मजबूत कर लो, इंशाअल्लाह सारे हालात बेहतर हो जाएंगे। हालात का बनाने वाला भी कौन? अल्लाह। हालात का बिगाड़ने वाला भी कौन? अल्लाह। सारे हालात बेहतर हो जाएंगे सिर्फ हम अपने हालात को सुधार लें, हम अपने हालात को सुधार लें, हमारे आपस के झगड़े खत्म हो जाएं, हमारी आपस की नफरतें खत्म हो जाए, है ना, हमारी आपस की लड़ाइयां खत्म हो जाए, क्यों हालात सुधर जाएंगे। ये शबे कदर ढूंढ रहे हो ना, ढूंढ रहे हो शबे कदर की बिल्कुल नियत है कि अल्लाह दे दे, तमन्ना है कि अल्लाह दे दे, लेकिन सुनो मुसलमानों एक जुमला अजीब मेरे जहन में अल्लाह ने डाल दिया, क्योंकि देखो थके हुए रहते हैं, बदन थका हुआ रहता है, कोई तकरीर वकरीर सोच साझ के नहीं आते हैं, बस जो बुलवाता है अल्लाह बोलते चले जाते हैं। एक बात जहन में आ गई हाफिज साहब कि शबे कदर कीमती रात है, बहुत बहुत अजीब, मैं अल्लाह ने जहन में बात डाल दिया, ये गौर से सुनना, शबे कदर कीमती रात है, बहुत कीमती रात है, अल्लाह ने स्पेशल पूरी सूरत शबे कदर के बारे में उतारा, शबे कदर की फजीलत और अहमियत को बयान किया। अब बताओ जब वो रात के बारे में अल्लाह कह रहा है कि हजारों महीनों से अफजल है, तो जरा मुसलमानों सोचो अगर वो रात बता दी जाती तो कितना मजा आता था, बहुत बड़ा काम हो जाता था ना, अगर पता चल जाती कन्फर्म कि ये रात फुला है तो असर से मस्जिद में आ जाता और फजर तक, अरे बोलो, नहीं जाता, क्योंकि क्या है, कन्फर्म है आज की रात, शबे कदर अभी नहीं मालूम है तो भी कन्फर्म है, मक्का वालों को नहीं मालूम, मदीना वालों को नहीं मालूम, मगर काली पुल को मालूम है कि 26वां रोजा 27वीं रात, दैट इज कंफर्म शबे कदर है ना, है ना जहन में ऐसा। नबी ढूंढ रहे हैं, नबी एतकाफ कर रहे हैं। अब सुनो मैं क्या पॉइंट कह रहा हूं कि शबे कदर इतनी कीमती रात है हाफिज साहब, अजीब बात जहन में अल्लाह ने डाल दिया, लेकिन आपने वो हदीस सुना होगा, आपने वो हदीस सुना होगा कि शबे कदर नबी को बता दी गई थी, दिखा दी गई थी, और नबी अपने हुजरे से अपने कमरे से निकले थे शबे कदर बताने के लिए, लेकिन देखा कि दो मुसलमानों का आपस में झगड़ा हो रहा है ना, दो मुसलमानों का आपस में झगड़ा हो रहा है, बस झगड़े की नहुसत ऐसी थी कि अल्लाह ने अपने नबी के जहन से शबे कदर को बुला दिया और उम्मत को कह दिया ढूंढो भावलो, ढूंढो अब, लड़ रहे थे ना, ढूंढो अब, समझ रहे हैं आप, आपस में लड़ रहे थे ना, ढूंढो। यानी ये जुमला मौलाना जहन में आ गया कि मुसलमानों का आपस का झगड़ा, मुसलमानों की आपस की लड़ाई इतनी मनहूस है कि अल्लाह ने इस आपस के झगड़े के नहुसत की वजह से शबे कदर को दिमाग से निकाल दिया, और आज मुसलमान आपस में लड़ रहा है मसलक के नाम पर, जमात के नाम पर, बिरादरी के नाम पर, इलाके के नाम पर, कुटुंब के नाम पर, ना जबान के नाम पर, तू भरूची, मैं सूरती, वो खानदेशी, वो पटेल, वो सैयद, मैं वोरा, क्यों मसलक के नाम पर लड़ाइयां हैं, क्यों आज के हालात ऐसे हैं। आप देखो खरगोन में क्या हुआ, आप देखो हिम्मतनगर में क्या हुआ, आज पूरे जालिम और कातिल एक हो गए हैं, और पूरे जालिम कातिल दंगाई फसादी भगवाई वो तमाम अहले ईमान को मुसलमान समझ के मार रहे हैं। कोई कातिल कोई जालिम तुम्हें मारने से पहले ना तुम्हारा मसलक पूछ रहा है, ना तुम्हारी बिरादरी पूछ रहा है, ना तुम्हारा इलाका पूछ रहा है, पूरा बातिल पूरा कुफ्र जो है तुम्हें मुसलमान समझ रहा है, और अजीब बात है कि तुम एक दूसरे को काफिर समझ रहे हैं, सही है ना, पूरे काफिर हमको मुसलमान समझ रहे हैं, नहीं मालूम उनको कि तू सुन्नी है कि तबलीगी है कि वहाबी है कि अहले हदीस है कि जमात इस्लामी का है, उनको नहीं मालूम कि तुम कौन हो, पूरा कुफ्र तुम्हें मुसलमान समझ रहा है और मुसलमान समझकर तुम्हें टारगेट कर रहा है, तुम्हें मार रहा है, तुम्हारा खून उनके लिए जायज हो गया है, और आज तुम एक दूसरे से नफरत कर रहे हो, एक दूसरे को सलाम करने को तैयार नहीं,
मामूली मामूली बातों पर तुम एक दूसरे के पेट में छुरी घोंप रहे हो, तुम्हारे झगड़े पुलिस स्टेशन की जीनत बन रहे हैं, तुम्हारी इज्जतें कोर्ट कचहरियों में उछल रही है। ओ यारो, अगर शबे कदर की अहमियत सुनते हो तो उसमें यह पॉइंट तुमने बारहा सुना होगा कि नबी बताने आए थे लेकिन मुसलमानों का आपस का झगड़ा हो रहा था, यह झगड़े के नहुसत थे कि अल्लाह ने शबे कदर को नबी के दिमाग से हटा दिया। यानी यह मामूली चीज नहीं है। आज तुम्हारे आपस के झगड़े, हमारे आपस के झगड़े, हमारे मसलकी और जमाती झगड़े, आज इसका फायदा बातिल ताकतें पूरी तरह से उठा रही है। उनको यकीन है कि इनमें खुद में आपस में इतने झगड़े हैं कि ये कभी एक नहीं होंगे। आज मैं आपको पैगाम दे रहा हूं, एक जिम्मेदार होने के नाते पैगाम देकर जा रहा हूं, और ये बातें कोई करता नहीं है। अभी सब एकदम मीठी मीठी बातें चल रही है, ये पढ़ लो इतना सवाब, खत्म किस्सा, ये पढ़ लो कारोबार में इतनी बरकतें। मैं कहता हूं कि मरीज को टाइफाइड है तो मलेरिया की गोली मत दो, अभी उसको जिस चीज की जरूरत है वो चीज दो। आज जरूरत है मुसलमानों को समझाने की, मुल्क के हालात बस से बदतर हो गए हैं, मुल्क के हालात बस से बदतर हो गए हैं। और एक जुमला मेरे दिमाग में आ गया, फिर अल्लाह ने डाल दिया, एक जुमला मेरे दिमाग में आ गया कि पेशाब पीने वाली कौम एक घटिया ढाई घंटे की फिल्म देखकर जाग गई और तुम्हारे खिलाफ हो गई। मौलाना बहुत सख्त जुमला कह रहा हूं कि एक पेशाब पीने वाली कौम जो सैकड़ों लाखों खुदा को मानती है वो तुम्हारे खिलाफ ढाई घंटे की फिल्म देखकर एक हो गई। और बुरा मत लगने देना जवानों, तुमने पूरे दो रमजान उर्तुगरल देखने में गुजारे हैं, सच कह रहा हूं। हो सकता है बुजुर्गों को नहीं मालूम मैं क्या कह रहा हूं, लेकिन जवान समझ गए मेरी बात को कि पिछले दो रमजान लॉकडाउन के अच्छा मौका था कि अपने घर में बैठकर ज्यादा से ज्यादा तिलावत कर सकते थे, जिक्र कर सकते थे, रातों को इबादत कर सकते थे। लेकिन मौलाना बड़े अफसोस के साथ कह रहा हूं कि पिछले दो रमजान शैतान ने इस पूरी कौम के जवानों को उर्तुगरल गाजी में लगाया, एक सीरियल में लगा दिया। सीरियल इतनी इंटरेस्टेड, फिल्म इतनी अच्छी कि रात रात भर जवानों ने तीन तीन बजे तक के सीरियल देखे, पूरा रमजान दो सीरीज देख लिए, है ना। जब मैं पिछले साल उसके खिलाफ बोला तो मालूम आपको क्या हुआ, मेरे खिलाफ ले मुसलमान खूब गालियां लिखने लगे, इतनी अच्छी सीरियल है, खिलाफत उस्मानिया दिखाई जा रही है, जिहाद का जज्बा पैदा होगा। कितना जिहाद कर लिए तुमने बताओ, सच्ची बताओ, कितना जिहाद कर लिए बताओ, कोई जिहाद का जज्बा नहीं। पूरे दो रमजान तुमने शैतानी हरकतों में गुजार दिए, पूरी कौम तुमको मार रही है, तुमने कोई जज्बा पैदा नहीं हुआ, और वहां एक घटिया किस्म की ढाई घंटे की नीच फिल्म बनाई गई और वो पूरी कौम तुम्हारे खिलाफ जाग गई। मैं बिल्कुल बहुत बड़े बड़े इशारे कर रहा हूं और कोई करेगा भी नहीं कि आज हालात ऐसे हैं, पूरे मुल्क में तुम्हारे खिलाफ नफरतें, हर जगह मारा जा रहा है, काटा जा रहा है। और आज भी अगर आज ये पैगाम दे रहा हूं कि आज भी अगर एक नहीं हुए तो अल्लाह की कसम इससे भी ज्यादा बदतर और बुरे हालात आ सकते हैं। चलो आओ अब इस टॉपिक को छोड़ते हुए मैं आगे बढ़ जाता हूं कि देखो यारो, अल्लाह ने मौका दिया है, है ना, अल्लाह ने मौका दिया, इस रमजान की कदर कर लो। और याद रखो ये हालात से आपको घबराने की भी जरूरत नहीं है। देखो मैं बहुत अजीब बात कर रहा हूं, इन हालात से आपको घबराने की भी जरूरत नहीं है। हमारा ईमान है कि खराज भी नहीं आ सकती है जब तक के अल्लाह ना चाहे। और हमारा ये भी ईमान है कि एक दाना भी अगर हमारे नसीब का बाकी है दुनिया में, सुन लो ये जुमला, एक दाना भी अगर हमारे नसीब का बाकी है तो हमारा ईमान है मलिकुल मौत की हिम्मत नहीं मजाल नहीं कि वो रूह खींच ले। तो ये क्यों जुमला कह रहा हूं कि अपना हौसला बढ़ाओ। अभी मैं बाडोली में था, 35 से 40 मिनट का जुमा में बयान हुआ, तो जुमा के बयान के बाद में वहां के इमाम साहब ने और
ऐसी व्यारा के मरकज पर हुआ तो व्यारा में भी थोड़े से हालात खराब हुए थे, और बाडोली में भी आपने देखा होगा कि शैतानों ने बकायदा मस्जिद के सामने, मीनारा मस्जिद के सामने क्या हरकत की। तो लोगों में एक डर और खौफ का माहौल था, मायूसी का शिकार हो गए थे, क्या करें कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो लोगों ने बयान के बाद में कहा कि मुफ्ती साहब 35-40 मिनट के बाद में जो दिमाग पर बोझ था अल्लाह ने निकाल दिया। आज मैं आपसे कह रहा हूं, कोई घबराने की जरूरत नहीं, हालात कैसे भी हो जाए सिर्फ हम अपने रब को राजी कर ले, अल्लाह की कसम सारे हालात दुरुस्त हो जाएंगे। अल्लाह ने भी कुरान में क्या कहा, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन, अल्लाह कहता है कि मैं किसी कौम की हालत को उस वक्त तक नहीं बदलता, हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, जब तक कि वो कौम खुद अपनी हालत को न बदले। अल्लामा इकबाल ने इस आयत को शेर में कहा, अल्लामा इकबाल ने कैसे कहा, अल्लामा इकबाल ने कहा खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। हमको अपनी हालत बदलना है। और मेरे उस्ताद मौलाना सज्जाद नुमानी का एक जुमला कह रहा हूं मैं, मायूस होने की जरूरत नहीं, दुनिया जानती है कि जब अंधेरा बढ़ जाता है तो यह इस बात की अलामत है कि उजाला, अरे बोलो ना, होने वाला है, है ना। अंधेरा बढ़ गया, उजाला करीब है, है ना। जुल्म इन जालिमों ने बढ़ा दिया, याद रखो मैं बिल्कुल आज इस अल्लाह के घर में कह के जा रहा हूं कि जुल्म बढ़ गया, ये इस बात की अलामत है कि जुल्म भी खत्म होगा और जालिम भी खत्म होंगे, कहो इंशाल्लाह। और याद रखो एक जुमला और सुन लो, वक्त ऐसा आएगा, इन जालिमों को भी मैं कह रहा हूं कि वक्त ऐसा आएगा कि जिन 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 लोगों को तुम इस्तेमाल कर रहे हो ये कल तुम्हें कुर्सियों से खींच कर मारेंगे और कहेंगे कि कमीनों तुमने माहौल इतना खराब बना दिया कि हमारा निवाला भी मुश्किल हो गया। हमको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं बहुत इशारा कर रहा हूं, बड़ा समझ लो, इसलिए मायूस होने की जरूरत नहीं है ना। और एक जुमला सुनो, मैं तो ये कह रहा हूं पूरे मुल्क में कि मुसलमानों अपने बहुत अच्छे दिन चल रहे हैं, किसी के बुरे हैं मगर अपने तो अच्छे हैं, है ना। देखो 2 साल लॉकडाउन था फिर भी कितने अच्छे दिन थे, अपने दस्तरखान पे से इफ्तार के वक्त में समोसा गायब हुआ गया, अरे बोलो, समोसा गायब हुआ गया नहीं, तरबूज गायब हुआ गया नहीं, और ज्यादा खाए कि नहीं खाए लॉकडाउन में 2 साल में, अल्हम्दुलिल्लाह लोगों का घर में रहकर वजन बढ़ गया। मैं एकदम सादे अंदाज में आपको समझा रहा हूं कि हालात बहुत अच्छे हैं, और ये कुछ भी करें, ये कुछ भी करें, जैसे अल्लाह कहता ना कि ये चाल चलते हैं लेकिन चाल मेरे हाथ में है, है ना। ये कोरोना आया तो लोग क्या कह रहे थे, मुसलमान गेम है चाइना का गेम है। तो मैंने क्या कहा मालूम, गेम किसी का भी हो लेकिन गेम भी उसी वक्त कामयाब होता है जब अल्लाह चाहे। कोरोना से भी मुसलमानों, मैं पैगाम दे रहा हूं कि कोरोना से भी अल्लाह ने बहुत अच्छे अच्छे काम लिया, समझ रहे आप, कोरोना से भी अल्लाह ने बहुत अच्छे अच्छे काम लिया। अल्लाह का मामला यह है कि अल्लाह शैतानों से भी काम ले सकता है, लेता है ना काम। कोरोना से भी अल्लाह ने बड़े अच्छे अच्छे काम लिया। मौलाना आए हैं, मौलाना आ गया जाओ। तो मैं मायूसी खत्म करते हुए आपको बता रहा हूं कि याद रखो हालात से कोई घबराने की जरूरत नहीं, ये कितने ही मंसूबे बनाएं, ये कितनी चाल चलें, हालात इंशाअल्लाह सब अल्लाह के हाथ में। मैं सिर्फ आपको 2-3 मिसालें दूंगा जिससे आपकी तबीयत खुश हो जाएगी कि वाह रे मौला तेरे रास्ते ही जानता है ना। कोरोना अल्लाह ने हिंदुस्तान में भेजा, मैं आपको बताऊं कोरोना का बिल्कुल भी मूड नहीं था यहां आने का, नहीं था, सच में नहीं था, बोला बात हुई हमारी नहीं था, मूड नहीं था कोरोना का आने का। अब मैंने जब कह दिया तो मीडिया में काफी धूम मची, मैंने कहा कि कोरोना हिंदुस्तान आने वाला नहीं था लेकिन तुमने हमेशा शरारत की। 1 साल तक मुसलमान जो है धरने पर बैठा था, शाहीन बाग लगाकर बैठा था,
है ना, हुकूमत चाहती थी कि निकाल कर रहेंगे, एनआरसी करेंगे, सीएए करेंगे, मुसलमान नारे लगा रहा था नहीं जाएंगे, हमारा मुल्क है, हमारा मुल्क है। एक साल तक के मुसलमान बैठे, हुकूमत को रहम नहीं आया। क्यों नहीं रहम आया? तो फिर मैंने कहा कि अल्लाह ने कोरोना लाया, क्योंकि तुम नहीं मान रहे थे हमारी बात, तुम कह रहे थे मुल्क से निकाल कर रहेंगे। देखो मैं ये मिसालें क्यों दे रहा हूं, ताकि आपको हौसला मिले कि घबराने की जरूरत नहीं है। आप सुनकर ताज्जुब करेंगे कि अभी, क्योंकि मैं मीडिया वाला हूं, सुनकर ताज्जुब करेंगे कि अभी बाकायदा आपके मारने की काटने की वीडियो सोशल मीडिया पर ये खुद डाल रहे हैं। क्यों डाल रहे हैं? कि जब आप देखते रहेंगे हमारा जवान, देख अभी जवान डिप्रेशन का शिकार हो गए। मुझे आज बाडोली में आपके यहां आ रहा था तो आते आते एक पढ़ा लिखा जवान, उसके बाप ने मुझे मिलाया कि मुफ्ती साहब इसको समझाओ जरा। क्यों? क्योंकि वो रोजाना देख रहा है व्हाट्सएप पर, यहां मारे, यहां मारे, यहां मारे, यहां मारे, तो उससे दिमाग में क्या बैठ गया? डिप्रेशन, कि हमारे बड़े बुरे हाल है, हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है। तो अब सुनो, मैं आपको हौसला दिलाते हुए कह रहा हूं कि अल्लाह इनके हर मंसूबों को नाकाम करेगा। हाँ कहो इंशाल्लाह। तो मैं एक मिसाल आपको दे रहा हूं कि कोरोना नहीं आ रहा था, लेकिन ये मुसलमानों को सता रहे थे। क्यों? एक साल तक के मुसलमान नारे लगा रहा था, यहां मुल्क नहीं छोड़ेंगे, मुल्क हमारा है, हुकूमत चाहती थी कि छुड़ा कर रहेंगे। तो फिर अल्लाह ने कोरोना लाया, और फिर कोरोना ने क्या कमाल किया मालूम आपको? कोरोना ने यह कमाल किया कि आते ही कोरोना ने यह कमाल किया कि जो हुकूमत तुमको मुसलमानों को मुल्क से बाहर निकालने की बात कर रही थी, कोरोना आते ही वो आपके मोबाइल में घुसकर आपसे कह रही है कृपया घरों में रहें, सुरक्षित रहें। हुआ कि नहीं ऐसा? जो हुकूमत कहां से निकालने की बात कर रही थी, अरे बोलो ना, मुल्क से, और अब वो हाथ जोड़कर क्या कह रही है दो साल से, कृपया अपने अपने घरों में रहें, सुरक्षित रहें, खुद भी अच्छे रहें, हमको भी अच्छे रहने दें। और क्या हुआ माहौल? कैसा माहौल हुआ? जो हुकूमत मुल्क से बाहर निकालने की बात कर रही थी, वो हुकूमत इतनी सख्त हो गई कि आप घर से भी निकले तो डंडे खाएंगे। डंडे खाए कि नहीं खाए? जुर्माने दिए कि नहीं दिए? तो मैं ये क्यों समझा रहा हूं आपको? नो टेंशन, अल्लाह हर चाल को फेल, अरे बोलो, करेगा। देखो ये स्टाइल में कोई समझाने वाला नहीं बोला। हाँ, और एक बात सुन लो, कोरोना पर से याद आ गई। मेरे दो हिंदू पत्रकारों ने मुझसे पूछा, डरते डरते पूछा, यार मुफ्ती साहब एक बात बताओ, जब कोरोना का सेकंड दौर था, जब भी बहुत लाशें थी, मौत बहुत हो रही थी, तो मेरे दो हिंदू पत्रकार दोस्तों ने मुझसे डरते डरते कहा कि मुफ्ती साहब एक बात बताओ यार। मैंने कहा पूछ क्या बात है? कहा कि यार मुफ्ती साहब तुम्हारे मुसलमान कम मर रहे हो? क्या हुआ? मुसलमान कम मर रहे? तो मैंने कहा बावले चाले तो हम ज्यादा कर रहे हैं, मास्क हम नहीं लगा रहे हैं, बाहर निकल रहे तो दाढ़ी पर रख रहे हैं ताकि पुलिस वाला आ गया तो मास्क हम नहीं लगा रहे हैं, मस्जिदों में भीड़ हम लगा रहे हैं, हमारे मोहल्ले में आकर देख लो, ऐसा लगेगा नहीं कि यहां कभी कोरोना, अरे बोलो, आया था। तो बेवकूफी हम कर रहे हैं, बेवकूफी बावले चाले हम ज्यादा कर रहे हैं, और तुम ये कह रहे हैं कि मुसलमान कम मर रहे हैं, इसकी वजह क्या है? तो मैंने कहा सुनेगा, लिखेगा तू भी, बोलूं? तो कहा कि हाँ बताओ। मैंने कहा कि तुमने हर हाल में हमारे साथ बदमाशी की है, हर जगह तुम छेड़खानी करते रहते हैं, है ना, तो तुमने कोरोना को भी छेड़ा। कोरोना पूरी दुनिया में घूम रहा था, कोरोना लंदन गया, अमेरिका गया, कनाडा गया, जापान गया, बांग्लादेश गया, नेपाल गया, है ना, मक्का गया, मदीना गया, किसी ने कोरोना को छेड़ा नहीं, मगर तुमको आदत पड़ गई है ना, तुमको आदत पड़ गई हर जगह हमको बदनाम करने की। तो कोरोना को तुमने छेड़ा, कोरोना जब हिंदुस्तान आया तो तुमने उसको दिल्ली एयरपोर्ट पर उतारा, कोरोना दिल्ली एयरपोर्ट पर उतरा, वहां से टैक्सी पकड़ा, सीधा निजामुद्दीन गया, निजामुद्दीन में वजू किया, मौलाना साद से मुलाकात किया, कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया। ये तुमने बनाए कोरोना को मुसलमान, किसने बनाए? और फिर तुमने बदनाम किए कि कोरोना कौन फैला रहा,
मुसलमान फैला रहे, तबलीग वाले फैला रहे। तो मैंने कहा कि जब कोरोना को तुमने जबरदस्ती टैक्सी में पकड़ा के निजामुद्दीन पहुंचाए और मुसलमान बनाए, तो कोरोना जब हमारा हो गया तो बिरादरी वालों को क्यों मारेगा? अरे बोलो, मैं ये आपको हौसला दिलाने के लिए कह रहा हूं कि इनकी हर चाल नाकाम होगी, कहो इंशाल्लाह, है ना। देखो अभी इन्होंने हिजाब का मामला लाए, हिजाब का लाए ना, ये चाहते थे दरिंदे कि हमारी बेटियों को नंगा करें, इनके हिजाब इनके नकाब को उतारें। क्यों? इनका प्लान ये था, शरारतें ये थी, सियासत ये थी। लेकिन अल्लाह ने अजीब कर दिया। अभी डेढ़ महीने की रिपोर्ट आई हमारी मीडिया की रिपोर्ट कि ये हिजाब उतारना चाहते थे। ये डेढ़ महीने की रिपोर्ट आई है कि हिंदुस्तान में 60% हिजाब बढ़ गया। क्या बढ़ गया? बढ़ गया। जो बेटियां हिजाब नहीं पहनती थी वो भी जिद में पहन रही है, क्योंकि इनको मालूम नहीं है। ये कौम ऐसी है कि जहां लिखा रहता ये थे थुकू न का। समझ गए आप? समझ गए? तो अब इनको जिससे रोका जाएगा ये कौम करेगी। अब हिजाब पहन रही है बेटियां, क्यों? अब ये शरारतें कर रहे हैं, अल्लाह इनकी सारी शरारतों को नाकाम करेगा। मुसलमानों, बस मैं आपसे कह रहा हूं कि तुम अपने हालात को संभालो। मामूली मामूली बातों पर आपस के झगड़े छोड़ो। मामूली मामूली बातों पर आज तुम एक दूसरे को छुरियां मार रहे हो, ताज्जुब की बात है, ताज्जुब की बात है। मुझे अफसोस होता है ये सब सारी चीजें सुनकर। तुम अपने आपस के इख्तलाफात को दूर करो, अल्लाह सारे हालात को दूर करेगा। बल्कि मैं एक बात और कह रहा हूं कि दिन बहुत अच्छे आ रहे हैं। जितना ये इस्लाम को, मुसलमानों को दबाने की, कुचलने की कोशिशें कर रहे हैं, इनको नहीं मालूम कि जैसे किसी ने कहा है ना कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना के दबाओगे। आओ अब आखिरी बात सुन लो। रमजान में हम रोजे रख रहे हैं, है ना, अल्लाह बहुत खुश हो रहा है। लेकिन अल्लाह ने रोजे भी हमसे क्यों रखवाया? क्यों? लअल्लकुम तत्तकून। कुरान ने क्लियर कह दिया, अल्लाह कहता है कि मैं तुम्हें मुत्तकी बनाना चाहता हूं, मैं तुम्हें परहेजगार बनाना चाहता हूं, मैं तुम्हें गंदगियों से रोकना चाहता हूं, मैं तुम्हें गुनाहों से पाक करना चाहता हूं। देखो उसकी मिसाल समझ लो, देखो उसकी मिसाल समझ लो कि रोजा जब कोई बंदा रखता है, रोजा जब कोई बंदी रखती है, तो कितना मामला अच्छा हो जाता है, कितना मामला अच्छा हो जाता है। मिसाल समझो, इफ्तार के लिए दस्तरखान पर बैठे, 2 मिनट बाकी है इफ्तार को, कितने मिनट? 2 मिनट, है ना। दस्तरखान पे तरबूज है, हलाल है कि हराम? बोलो ना, हलाल। समोसा हलाल, केले हलाल, लस्सी, सारी चीजें हलाल है ना, है ना। 2 मिनट बाकी है, और अगर कोई आपसे 2 मिनट पहले कहे खा, खाएगा? जैसी किसी ने कहा खा, तो ऐसा घड़ी देखना, 2 मिनट बाकी है, ऐसी बोलता ना। अल्लाह कहता है मेरे बंदे तेरी यही अदा तो मुझे पसंद आती है। देख मेरे बंदे, तूने मेरे लिए रोजा रखा, सारी चीजें तेरे दस्तरखान पर हलाल थी, लेकिन रोजे की हालत में तू हलाल चीजें खाने को तैयार नहीं था, तो फिर तू रमजान के बाद हराम कैसे खाएगा? रोजे की हालत में लस्सी हलाल थी, तेरे दस्तरखान पर लीमू शरबत हलाल थी, रूह अफ़ज़ा हलाल था, वो हलाल चीज भी तू नहीं खा रहा था, पी रहा था कि मेरा रोजा है। तो अल्लाह कहता है मेरे बंदे फिर रमजान के बाद तू नशे की चीजें कैसी पिएगा? रोजा इसके लिए आया है, रोजा कोई मजाक या खेल नहीं है, रोजा एक ट्रेनिंग है। जैसे दुनिया में फौजी को ट्रेनिंग दी जाती है, पुलिस वाले को ट्रेनिंग दी जाती है, टीचर को ट्रेनिंग दी जाती है, ड्राइवर को ट्रेनिंग दी जाती है, पायलट को ट्रेनिंग दी जाती है, ऐसे ही रोजा एक ट्रेनिंग है। और रोजे में भी अगर गुनाह छोड़ने का आदि नहीं बना, तो फिर अल्लाह कहता है कि तेरे ये रोजे, तेरी ये इबादतें तेरे मुंह पर फेंक कर मार दी जाएगी, है ना। अब देखो रोजे में एक प्रैक्टिस करवाई गई, क्या प्रैक्टिस करवाई गई, देखो इधर गौर से सुनना। रोजे में नबी ने क्या कहा कि अगर कोई, हमको कहते हैं ना, हमने सुना होगा ना कि रोजे में गाली गलौच, रोजा खराब हो जाएगा, चुगली,
मत करना, रोज़ा ख़राब हो जाएगा, है ना। देखो रोज़े में कितना अच्छा माहौल था, घर में सबके यहाँ टीवी पर पर्दा आ गया, यानी जो जिंदगी भर बेपर्दा रहती है वो, अरे बोलो ना, पर्दा आ गया। क्यों? नहीं नहीं नहीं, मुसलमान सोचता है नहीं, आँखों का रोज़ा है, आँखों से भी गलत चीज़ नहीं देखना। तो अल्लाह बस यही ट्रेनिंग चाहता है कि तूने एक महीना तक के टीवी पर पर्दा डाल कर रखा है ना, कि आंखों का गलत इस्तेमाल नहीं करना है। कोई तुझसे लड़ता था तो हमको क्या सिखाया गया कि अगर रमजान में कोई तुमसे लड़े तो उससे कह दो कि मेरा रोजा है। ये सुने कि नहीं सुने अपन ने, लड़ना नहीं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उससे कहो कि इफ्तार के बाद मिल। अभी फिलहाल क्या है, रोजा है, इफ्तार के बाद, अरे बोलो, ट्रेनिंग है ये। लड़ाई झगड़े से रोजा रोक रहा है, चुगली से रोजा रोक रहा है, गीबत से रोजा रोक रहा है। ये बहनें मेरी बात को आज सुन रही है, वहां मुन्ना भाई के यहां औरतों का इंतजाम है, बहनें मेरी बात को सुन रही है। मैं बहनों से कहूंगा कि जैसे चुगली से रोजे की हालत में रुक रहे हैं, अल्लाह कहता है कि ये ट्रेनिंग मैं दे रहा हूं कि तुम रमजान के बाद भी इन तमाम चीजों से रुकने वाले बन जाओ। और ये नहीं हासिल हुआ तो कुछ नहीं। क्यों? अभी देखो 5 बजे से मस्जिद फुल हो जा रही सुबह फजर में, है ना, हो जा रही ना, फजर में भीड़ लग रही कि नहीं लग रही, है ना। लेकिन नमाज रमजान खत्म हुआ, मौज़िन पुकार रहा है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अल्लाह कहता है आजा हय्या अला सला, आजा मेरे बंदे नमाज को आजा, हय्या अलल फला, आजा मेरे बंदे कामयाबी इसी में। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, उठ जा मेरे बंदे नींद से बेहतर नमाज है। मस्जिद के बाजू में घर है मगर उठने को तैयार नहीं, अजान रोज हो रही है। और मैंने अभी 3 दिन पहले एक जुमला कहा कि वाहरे अजान तू भी कमाल की है कि मुसलमान उठ रहा नहीं और राज ठाकरे सो रहा नहीं। अजीब बात है, अजान भी कमाल की है, मुसलमान उठ नहीं पा रहा और शैतान, अरे बोलो, सही है ना, सो नहीं पा रहा। क्यों? तो यारो रमजान एक ट्रेनिंग है। फजर कैसी पाबंदी से पढ़े, अभी देखो पहले ईशा मुश्किल जाती थी लेकिन अल्लाह की मोहब्बत आ गई, मान लिया कि तरावी पढ़ना है, सुन्नत है, तरावी छोड़ा तो गुनाह होगा, तरावी पढ़ना है। तो पहले ईशा को 10 मिनट आने को तैयार नहीं था और अभी 1.5 घंटा तक के मस्जिद में रह रहा, हो गई ना आसान। अरे बोलो, यही तो ट्रेनिंग है। कुछ अल्लाह के बंदे, मैंने अभी वहां पर टोपी वाला मस्जिद में एक मिसाल दिया, मेरा एक दोस्त है पुलिस वाला दोस्त है, तो वो बरसों से मैं देख रहा हूं 15 साल से कि पूरे रमजान में 5 वक्त नमाज में हाजिर, बकायदा पूरी तिलावत। तो मैंने उससे पूछ लिया कि यार तुम पूरा रमजान छुट्टी पर रहते हो? तो कहा कि हाँ मुफ्ती साहब, अल्हम्दुलिल्लाह 20 सालों से मैं पूरा रमजान छुट्टी निकालता हूं। तो मैंने कहा तुमको छुट्टी कैसे मिल जाती है 1 महीना पूरा रमजान की? तो देखो जो कदर करने वाले हैं ना बराबर करते हैं। तो उसने मुझसे एक बात कही पुलिस वाले ने, क्या कहा कि मुफ्ती साहब दिवाली की छुट्टी, दूसरी जितनी छुट्टियां हैं जो हमको 40 मिलती है साल भर में, वो सारी छुट्टियां मैं नहीं लेता हूं, साल भर ड्यूटी करता हूं, लेकिन गवर्नमेंट से इस 1 महीने की छुट्टी मंजूर कराता हूं। तो जो कदर करने वाले ऐसे भी होते हैं, कदर करने वाले ऐसे भी होते हैं। तो इसलिए आखिरी बात कह रहा हूं कि कदर कर लो, अल्लाह ने रमजान दिया है। और अब आओ आखिरी बात मैं आपसे कह रहा हूं कि देखो रमजान में मुसलमान रोजे रख रहा है, ये बदनी इबादत है। कौन सी? बदन की, है ना। और जकात भी दे रहा है, ये कौन सी इबादत है? माली। तो देखो इस्लाम का एक खास पॉइंट है कि इस्लाम दोनों चाहता है, इस्लाम दोनों चाहता है। आप इस्लाम की जो 5 बुनियादें हैं ना, 5 बुनियादें अरकान, उस पर गौर करो तो कुछ का ताल्लुक माल से है, यानी माल खर्चा करना पड़ेगा, और कुछ का ताल्लुक जान से है, यानी इस्लाम का अहम मामला यह है कि अल्लाह कहता है कि इस्लाम दोनों चाहता है, अल्लाह दोनों चाहता है। जान मांगू जान दे देना, माल मांगू माल दे देना। क्यों? हालांकि उम्मत में दो टाइप के लोग रहते हैं। कुछ लोग वो रहते हैं चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए, और कुछ लोग वो रहते हैं दमड़ी ले ले, डोंट टच मी, टच मत कर। और इस्लाम कहता है चमड़ी भी चाहिए
जरूरत पड़ी तो जान भी लूंगा और जरूरत पड़ी तो माल भी लूंगा। अब देखे रोजा हम रख रहे हैं जानी इबादत और जकात हम दे रहे हैं माली इबादत। माल से मोहब्बत ना करो, माल से मोहब्बत ना करो, माल से मोहब्बत ना करो मेरी बहनों। हाथों में कंगन है सोने के और गले में हार है सोने के। अल्लाह ने जकात फर्ज किया है। मैं आज आपसे कह रहा हूं कि जकात अल्लाह ने अगर फर्ज किया है और इतना माल दिया है अगर अल्लाह ने कि जकात देने वाला बनाया तो खुश होना चाहिए कि मेरे मौला तेरा एहसान है, तेरा करम है कि तूने देने वाला बनाया। आज अगर तू भिखारी बनाकर मस्जिद के दरवाजे पर कटोरा हाथ में थमा देता तो मैं तेरा क्या बिगाड़ता था? सच बताओ, अगर अल्लाह भिखारी बना दे तो उसका कुछ बिगाड़ सकते हैं? नहीं। और हमने देखा है भिखारी बनते हुए लोगों को। आज की ताजा मिसाल मैं आपको बता रहा हूं, कहते हुए मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। यारो, जो खुदा देना जानता है ना वो छीनना भी जानता है और उसके छीनने के कई स्टाइल है। आज मुझे एक फोन आया, यही मध्य प्रदेश का खरगोन में। रमजान का 27 दिन पहले वहां पर मेरा बड़ा प्रोग्राम हुआ था, हजारों का मजमा था। उसी खरगोन में अभी दंगा हुआ, फसाद हुआ, भगवा आतंकवादियों ने नंगा नाच खेला, मुसलमानों की जायदाद और दुकान और बेकरियों को आग लगा दिया और फिर उसके बाद सरकार ने आतंकवाद किया और बुलडोजर चलाया मुसलमानों के घरों पर। आज मुझे फोन आया, जब मैंने उनकी 3 दिन तक की खबरें उठाया और अल्लाह का शुक्र बेबाक अंदाज में बोला तो पहले तो 4:50 को वहां की औरतों ने रो रो कर दुआएं दी कि आप एक हैं कि जिन्होंने हमारे बारे में बोला, आप एक हैं कि पुलिस के जुल्म के खिलाफ आपने आपके चैनल पर बोला। और 2 मुद्दे मैंने उठाया था वहां पर पुलिस वालों के खिलाफ। आज मुझे खुशी है अल्लाह के घर में कह रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट में वो कबूल हो गए, तो मुझे दुआएं दी वहां के लोगों ने। लेकिन एक अफसोस के साथ मैं कह रहा हूं कि एक शख्स का फोन आया जिसको मैं जानता हूं, करोड़पति, करोड़पति, पूरी आग लगा दी गई। आज उस शख्स ने मुझे फोन लगाकर यह कहा कि मुफ्ती साहब, जमीयत उलमा की अगर कोई मदद होगी तो कम से कम खाने पीने का सामान भेजो, हम खाने पीने की भी मोहताज हो गए हैं। ये क्यों कह रहा हूं कि अगर खुदा ने देने वाला बनाया तो ईमानदारी से जकात निकालो। जकात भी अल्लाह का ऐसे ही फर्ज है जैसे रोजा, जकात भी अल्लाह का ऐसे ही फर्ज है जैसे नमाज, जकात भी अल्लाह का ऐसे ही फर्ज है कि जैसे अल्लाह माल दे तो हज। लेकिन माल से इंसानों को मोहब्बत है, माल देना बड़ा, खर्च करना बड़ा जान पे आता है। जबकि अल्लाह ने बहुत प्यारी बात बताकर बात खत्म कर रहा हूं कि जबकि अल्लाह ने कुरान में ये कहा कि ए मोहम्मद, الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله, अजीब अल्फाज है, ए मोहम्मद कह दो जो लोग सोना और चांदी को जमा करके रखते हैं और मेरे रास्ते में खर्च नहीं करते, فبشرهم بعذاب أليم, तो अल्लाह ने कहा मोहम्मद उन लोगों को दर्द खतरनाक, डेंजर, खतरनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। अब अजाब की खुशखबरी रहती क्या भाई? अगर कोई ये कहे कि आपको यहां से निकलने के बाद 10 जूते पड़ने वाले हैं तो ये खुशखबरी है? अरे बोलो, अल्लाह ने ताने के तौर पर कहा कि जो माल खर्च नहीं करते मैं दूं और खर्च नहीं करते तो उनको खुशखबरी सुना दो खतरनाक अजाब की। ये मामूली चीज नहीं है। अल्लाह ने देने वाला बनाया, इस जकात के जरिए से, मुसलमानों सुनो, इस जकात के जरिए से बड़े बड़े सिस्टम अल्लाह चला रहा है। मालूम है आपको, थोड़ा सा समझ लो क्या क्या चला रहा है ना। जकात अल्लाह ने ऐसे नहीं फर्ज किया है ना, जकात अल्लाह ने देने वाला बनाया तो दो, जर्रा भी कोताही मत करो। क्यों? जकात के जरिए से अल्लाह सिस्टम चला रहा है। ये देखो, ये मदरसे, हुकूमत हैरान है, हुकूमत बड़े बड़े कॉलेज लाखों रुपए लेकर चला नहीं पा रही है, डोनेशन लेकर। एमबीबीएस में एडमिशन का 1 करोड़ रिश्वत है। हुकूमत परेशान है और हुकूमत परेशान है कि ये मदरसे हजारों कैसे चलते हैं जबकि यहां पर तो फीस भी, अरे बोलो, बहुत थोड़ी, बल्कि कुछ मदरसों में तो ली ही नहीं जाती। हुकूमत परेशान है कि ये मदरसे कैसे चलते हैं। मुसलमानों, ये मदारिस दीन के किले हैं। मेरे उस्ताद मोहतरम मौलाना अली मियां नदवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि ये दीनी मदारिस दीन के, इस्लाम के किले हैं। यहां पर हमारी नस्लों के ईमान की हिफाजत हो रही है, इस्लाम की
हिफाजत हो रही है। ये मदारिस ना होते ना कालीपुर वालों, सूरत वालों, ये मदारिस ना होते तो हमारी कानों में अजान देने वाला कोई ना होता और हमारी आखिरी जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला हमको नसीब ना होता। ये मदारिस ना होते ना तो ये जो कुरान सुन रहे हैं ना तरावी, कोई हाफिज कुरान नसीब ना होता, कोई मुफ्ती कोई आलिम नसीब ना होता। ये मदारिस का एहसान है और ये मदारिस भी चलते हैं जकात के सिस्टम पर। और क्या होता है सुन लो, वक्त ज्यादा होगा इसलिए मैं बढ़ जा रहा हूं आगे। और क्या होता है, आपने देखा अभी आपके गुजरात का इंडियन मुजाहिदीन मुकदमा गोधरा कांड मालूम है ना, पिछले महीने में फैसला आया, 39 लोग बाइज्जत रिहा अल्लाह ने करवाया। क्यों? लाखों रुपए लगते हैं सुप्रीम कोर्ट में, जमीयत उलमा जकात के फंड से ये खर्च करती है। जी हां, 16-17 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई लेकिन जमीयत उलमा ने सीना ठोक कर कहा कि तुम्हारी गुजरात हाई कोर्ट ने फांसी की सजा सुनाई, अभी हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट में 99% अल्लाह कामयाब कर रहा है। ये तुम्हारे गुजरात का एक बड़ा मुफ्ती आलिम, हुकूमत तो चाहती थी और शैतान तो चाहते थे कि फांसी पर लटकाया जाए, अल्लाह ने हिफाजत की। आज कौम का अगर कोई मुफ्ती कोई आलिम फांसी पर लटके तो कौम को कैसे लगेगा? अरे बोलो, ये अल्लाह जकात के फंड से करवाता है बड़े बड़े काम। अभी रमजान के पहले मैंने देखा फाउंडेशन कई लोग चलाते हैं जकात के जरिए से, हमने अपनी आंखों से देखा कि कई ऐसे लोग हैं कि जिनके घरों में इफ्तार और सहरी का इंतजाम नहीं था, अल्लाह ने ये जकात के जरिए से करवाया। अभी आज की खबर आपने पढ़े नहीं पढ़े, महाराष्ट्र में एक शख्स ने खुदकुशी करी, आत्महत्या करी, महाराष्ट्र का वाक्य मैंने आज खबर में लिया उसको, मैं बहुत जिम्मेदारी के साथ और बड़े अफसोस के साथ सुना रहा हूं। महाराष्ट्र का वाकया है, वाकया ये आया कि उसने आत्महत्या करी, वो आत्महत्या किया गलत किया वो एक अलग मसला है, लेकिन आत्महत्या इसलिए की कि पूरा घर रोजे रख रहा था लेकिन अब हालत ये आ गई थी कि सहरी और इफ्तार के लिए खाना भी नसीब नहीं था। कुछ खुददार ऐसे हैं मुसलमानों, कुछ खुददार ऐसे हैं जो भीख नहीं मांगते हाथ नहीं फैलाते, और अल्लाह ने हुक्म दिया कि ऐसों को भी ढूंढो, ऐसों को भी ढूंढो। जकात के जरिए से ऐसे कई लोगों की तुम जिंदगियां बचा सकते हो, जकात के जरिए से कई बेटियों की इज्जतें लूटने से बचा सकते हो। जकात बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा उसका मकसद है। अगर मुसलमान सही अंदाज में जकात निकाले ना तो बहुत बड़े बड़े मुसलमानों के मसाइल हल हो सकते हैं। जी हां, तो जकात में कोताही मत करो और खुश हो जाओ अगर अल्लाह ने देने वाला बनाया। अभी मुझे एक फोन आया जुमा के दिन, मैंने वहां पर भी शायद टोपी वाला में मिसाल दिया, मैंने जुमा के दिन मुझे सुबह 9 या 9:30 बजे एक साथी का फोन आया, मैं उसको जानता हूं। तो उसने कहा कि मुफ्ती साहब मेरे पास इतना सोना है, इतना प्लॉट है, इतना इतनी जमीन है, तो जरा थोड़ा सा मुझे रफली बता दो ना कितनी जकात निकलेगी। तो मैंने कहा 5 मिनट के बाद फोन लगाओ। 5 मिनट के बाद मैं उससे फोन लगाया तो मैंने कहा कि भाई तेरी जकात 7.5 लाख निकल रही है, मैंने उसको ऐसा बोला। तो जैसे ही मैंने उसको 7.5 लाख बोला तो उधर से उसका जवाब क्या आया, अरे बाप रे। क्या जवाब आया? मैंने कहा अरे बाप रे, अरे ज्यादा इसलिए निकल रही कि अल्लाह ने ज्यादा दिया। तो अब मुझे थोड़ी सी शरारत सूझी, तो मैंने थोड़ा सा ताने के अंदाज में उससे कहा कि देख आज जुमा है, अभी जुमा पढ़ाने के लिए जा रहा हूं, लोग जुमा में मरीजों की सेहत के लिए दुआ करवाते हैं ना, तो मैं तेरे लिए दुआ करवाऊंगा, तेरा नाम बता दे पूरा, अम्मा का नाम भी बता दे, मैं जुमा में दुआ करा दूंगा कि अल्लाह उसकी फैक्ट्री को आग लगा दे, न रहेगा बास न निकलेंगी जकात। क्यों? तो बोले मैं तो बहुत अच्छा समझता था आपको, आप तो पागल है। तो मैंने कहा पागल तू है, अरे देने वाला और तेरी जकात ज्यादा निकल रही तो तू खुश हो कि तुझे अल्लाह ने ज्यादा दिया, और जकात कितनी है? बहुत थोड़ी है, इसलिए जकात में कोताही मत करो। और आखिरी बात सुन लो, मैंने परसों मरकज पर डांटा, 2-3 मालदारों को मैंने देखा, क्योंकि अभी लॉकडाउन था, 2 साल से उलमा आ नहीं रहे थे, अब आ रहे हैं तो हर मस्जिद में 10-15 बैठे हुए हैं, है ना, बैठे हुए हैं। तो मैंने 2-3 सेठियों को देखा कि वो जैसी मस्जिद में एंट्री मारे तो ये बेचारे सफीर हजरात गेट पर बैठ जाते हैं, तो उनको देखकर इनको बड़ा पेशानी पे बल आए।
मैंने देख लिया, महसूस कर लिया मैंने, फिर मैंने मरकज पे डांटा हूं कि ये उलमा की नाकदरी मत करो, ये जो आ रहे हैं ना उलमा, अल्लाह का एहसान है कि ये आ रहे हैं और हमारी जकात लेकर जा रहे हैं, वरना जकात का मसला तो ये है कि तुमको पहुंचाना पड़ेगा। लेकिन उम्मत में इतनी बेदारी नहीं आई, इसलिए ये उलमा आ रहे हैं, इनका शुक्रिया अदा करो और चंदे वाला समझकर इनको हकीर नजरों से मत देखो। मैंने देखा मौलाना, उस दिन बिहार के या यूपी के आलिम थे जिनको मैं जानता था, बड़े आलिम थे अपने इलाके के, लेकिन कुछ लोग चंदे वाला समझकर हकीर नजर से देख रहे हैं। अरे इनमें मुफ्ती भी आ रहे हैं, इनमें बाज इलाकों के अपने जिम्मेदार भी आ रहे हैं, कुछ कुछ तो शेखुल हदीस भी आ रहे हैं, अपने मदरसे में बड़ी बड़ी किताबें पढ़ाते उलमा को, वो आ रहे हैं और हम इनको क्या समझते हैं, चंदे वाला। अरे ये मदरसे है ना, चंदों पर ही चल रहे हैं, ये उम्मत का कीमती सरमाया है। उस जमाने में हमारे बुजुर्गों को हुकूमत ने कहा था कि जैसे हम कॉलेजों और स्कूलों को देते हैं पैसा, वैसा हम मदरसों को भी देना चाहते हैं, लेकिन हमारे बुजुर्गों को अल्लाह बेहतर बदला दे। हमारे बुजुर्ग जानते थे कि अगर हुकूमत का पैसा ले लिए तो आगे चल के मदरसे भी हमारे हाथ में नहीं रहेंगे, फिर मदरसे में भी जन गण मन अधिनायक, ये समझ गए, समझ गए इशारा। हमारे उन बुजुर्गों ने कहा था, मैं जानबूझ के नाम ले रहा हूं, जब हुकूमत ने कहा, इंदिरा के दौर में भी इंदिरा ने, तो हमारे उन बुजुर्गों ने कहा था हमें चटाइयों पर रहने दो, हमें अपनी दाल रोटी में रहने दो, तुम्हारी भीख लेंगे तो हमको मालूम है इसके असरात क्या आएंगे। तो मदारिस की कदर करो, करेंगे इंशाल्लाह। ये जितने उलमा आ रहे हैं नहीं दे सकते ना इनको, तो हकारत की निगाह से मत देखो, है ना। फिर मैं दुआ कर रहा हूं, दुआ के अल्फाज कह रहा हूं, सबने आमीन कहना, मेरे मौला, मेरे मौला, जैसे इस साल का रमजान तूने दे दिया, मेरे मौला इस साल की शब कदर भी हमें नसीब फरमा, इस साल की लैलतुल जायजा हमें नसीब फरमा, और ईद का खुशियों का दिन भी हमें नसीब फरमा, है ना। और फिर मैं जो अभी आया हूं, ऐसा तो साल भर में को पकड़ना मुश्किल है, मालूम है ना, मिलता नहीं मैं, और मेरे को बुलाने के लिए कितने पापड़ बेलना पड़ते, पूछो लोगों से। लेकिन रमज़ान में बड़े बड़े उलमा आ रहे हैं, वजह क्या है, क्योंकि अल्लाह ने उनको बड़ा बनाया है तो कुछ जिम्मेदारियां दिया है, और वो जिम्मेदारी नहीं पूरी करेंगे तो कुर्सी पे से उतरो, जब नहीं कर सकते। तो मैं भी किसी मदरसे का बड़ा जिम्मेदार हूँ, है ना, अल्हम्दुलिल्लाह जमीयत का भी जिम्मेदार हूँ, एक बड़ी फाउंडेशन का भी जिम्मेदार हूँ, और जो कुछ करता हूँ मेरे से ज़्यादा आप जानते हैं, समझ रहे, और कुछ काम तो ऐसे हैं जो बताए नहीं जाते, है ना। ज़कात का देना जितना ज़रूरी है उससे ज़्यादा उसको सही जगह पहुँचाना ज़रूरी है, सही जगह नहीं पहुँचाओगे तो चोरों के हाथ में भी जाएगी, समझ रहे आप। तो मैं आज जो आपके पास में आया हूँ वो मैं चंदे की वजह से आया हूँ, अल्लाह ने खुद को तो इतना दिया है कि कभी हाथ फैलाने की जरूरत नहीं, लेकिन जिम्मेदार बनाया है तो इन दीन के कामों के लिए हम भीख भी मांगते हैं, वरना दिमाग तो इतना डेंजर है कि कोई बर्दाश्त नहीं होता, लेकिन दीन के लिए भीख भी मांगते हैं। और हमारा उसूल है, मैंने आज भी मौलाना बैठे हुए आपकी मस्जिद में बोला ना, उलमा से भी मैं कह रहा हूं कि बंगलों पर मत जाओ, इनके मालदारों के, इनकी दुकानों पर मत जाओ, हम किसी के बंगले पर नहीं जाते, किसी की दुकान पर नहीं जाते, वजह क्या, क्योंकि तुम कोई हम पे एहसान नहीं कर रहे, हम तुम पे एहसान कर रहे हैं कि तुम्हारी ज़कात सही जगह पहुंचा रहे हैं। बंगलों पर जा जाकर मालदारों के दिमाग खराब हो गए हुए, इनको लगता है कि उनमें को जरूरत है, ये आएंगे ही, और कुछ तो इस तरीके से खबीस जहन में बैठा हुआ है, खबासत और शरारत, कि दो दो पांच पांच मरतबा फालतू बुलाते हैं उलमा को। अरे ये 44 डिग्री की गर्मी है, रहम करो जरा, इन उलमा की नाकदरी मत करो, उल्टा देकर इनका शुक्रिया अदा करो कि ये तुम्हारे पास आए हैं, रमजान इनका भी है, रोजे इनके भी है, ये अपने बाल बच्चों को घर बार को छोड़कर आ रहे हैं, क्योंकि उम्मत रमजान में देती है। अभी रमजान में ज्यादा दिख रहे ना मांगने वाले सफीर उलमा, तो ये रमजान में इसलिए आ रहे कि तुम रमजान में देते ना, और तुम भी होशियार है, रमजान में क्यों देते, 1 का 70 कब मिलता, जनवरी में ना, अरे बोलो, 1 का 70 जकात दे रहे, उसमें भी होशियारी, समझ रहे आप, कि 1 का 70 कब मिलता, रमजान में, तो जकात कब दे रहे, रमजान में, तो उलमा कब आएंगे, अरे बोलो ना, उलमा कब आएंगे, रमजान में, कुछ लोग ताना दे रहे, अरे यार रमजान आ गया अभी उलमा, अरे अरे तू जनवरी में देगा तो हम जनवरी में आएंगे,
नहीं समझे आप? तू मार्च में देगा, बकरीद में देगा, तो हम कब आएंगे? बकरीद में आएंगे। लेकिन नहीं, खैर हंसते हंसते मैंने सारी चीज़ें समझा दिया आपको। कोई मुसलमानों डरने की ज़रूरत नहीं, अपने दिन बहुत अच्छे चल रहे हैं। मैंने पिछले 1.5 महीने में 9 मस्जिदों का मेरे हाथ से इफ्तिताह हुआ, मस्जिदों का। रिबिन काट के करना पड़ता ना मस्जिद का इफ्तिताह, अरे बोलो ना, नमाज पढ़ाकर इफ्तिताह हुआ। तो 2 मस्जिदें ऐसी थी कि गांव बहुत छोटा, मतलब गांव 70 घरों का, लेकिन मस्जिद बनी 500 घरों के हिसाब से। तो अब उसमें हर जगह कुछ ना कुछ लोग रहते हैं, तो कुछ लोग वहाँ झगड़ रहे हैं, फालतू पैसा वेस्ट कर दिया और इतनी की ज़रूरत नहीं थी, 70 घरों का तो गांव है और इतनी बड़ी मस्जिद बना ली, ऐसा वो होते हैं ना कुछ ना कुछ। तो जैसी मैंने मुझे ये बात पता चली तो मैंने बयान में क्या कहा मालूम, मुसलमानों उसी गांव में मुझे मालूम पड़ गया था कि ऐसी बात हो रही, मैंने कहा कि मुसलमानों मस्जिद तुमने बहुत छोटी बना ली है, आगे मस्जिद कम पड़ने वाली है, अपने अच्छे दिन आने वाले हैं। वराइत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा, और ये हंसी में नहीं कह रहा हूं मैं, अल्लाह की कसम ये इस्लाम को दबा रहे हैं, इस्लाम फैल रहा है, कहो इंशाल्लाह। और ये मस्जिदें ना आगे चल के कम पड़ेंगी, ये मस्जिदें क्या होंगी, क्योंकि टोली की टोली आएंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, फिर मस्जिदें कम नहीं पड़ेगी, अरे बोलो पड़ेगी। इनके दाव अल्लाह इन्हीं पर पलटाएगा, और इस्लाम को जितना बदनाम कर रहे हैं इस्लाम उतना, अरे बोलो। अभी देखो हिजाब, सच्ची बताओ हिजाब मालूम था कि किसको, बुरका मालूम था, क्या मालूम था, बुरका नकाब, हिजाब लफ्ज मालूम था क्या, नहीं। अब हिजाब अंजना को मालूम हो गया, हिजाब किसको मालूम हो गया, अंजना को, हिजाब के मसले मालूम हो गए। तो यारो अल्लाह अल्लाह है, कैसे काम लेगा वो ही जानता, उसके राज उसकी हिकमतें वो ही जानता। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छे हालात आ रहे हैं, कोई जुल्म से ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, बस अपना रिश्ता किससे जोड़ो, अल्लाह से। तो बस दुआ हो जाएगी, जोर से दुरूद शरीफ पढ़ लो, है ना। और अब मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं, जाहिर बात है कि एक मिशन लेके आया हूँ, एक मिशन। अच्छा एक बात बताओ, एक मिनट, दोनों हाथ मुझे उठाकर बताओ, अगले साल आप चाहते हैं कि ऐसे मैं आऊँ, दोनों हाथ उठाकर बताओ, चाहते हैं ना, हाँ। तो अब मुझे कब समझ में आएगा मालूम, जब मेरा चंदा अच्छा होएगा तो मुझे लगेगा ना, वरना फिर दूसरों को दूंगा ना मैं बावला थोड़ी है, समझ रहे, मैं अहमदाबाद को दे दूंगा, क्योंकि मैं सिर्फ कितने दिन निकलता हूँ, क्योंकि मैं निकल नहीं सकता, मेरी मजबूरी है, बड़े काम है, तो मैं 4 दिन निकलता, मैं सूरत में सिर्फ आधे दिन के लिए आया। अब तुम खुद सोचो आधे दिन में आदमी सूरत में कुछ कर सकता है, लेकिन नहीं, मैं ज़्यादा घूमता भी नहीं, किसके यहाँ जाता भी नहीं, एकदम आम आदमी के जैसा ऐलान करता, जो दे उसका भी भला, अरे बोलो, क्योंकि हमको जरूरत नहीं है, और अल्लाह अपने काम रोकता नहीं, तुम नहीं तो कोई। और अभी एक मस्जिद में गए हम, चलो हंसी आ रही मुझे, असर में मालूम कितने लोग थे, 25, कितने लोग थे, 25। अब मेरे लोग भी परेशान कि यार मुफ्ती साहब ने गलत जगह दे दिए, असर की नमाज गलत जगह दे दिए। मुझे मेरे दोस्तों ने कहा कि मुफ्ती साहब, मैंने मौलाना को बताया, मेरे दोस्तों ने कहा कि मुफ्ती साहब आप हमारे एतबार से सेटिंग करो, हम आपको बताएंगे कि कहाँ देना है, कहाँ पब्लिक ज़्यादा रहती है, पैसा कहाँ मिलेगा। तो मैंने हंसा, मेरे नज़दीक ये चीज़ अहमियत नहीं रखती है। अब 25 लोग थे, ओके, मेरे लोग भी परेशान, पैसा कुछ इतनी मिला, पैसा 1500 मिला, है ना, फिर भी मुझे कोई टेंशन नहीं। अजान के 15 मिनट पहले एक शख्स आया, है ना, और एक नहीं पूरी मस्जिद का देके चला गया। ये क्यों कह रहा हूं मैं, तुम्हारी हमारी जरूरत नहीं अल्लाह को, अल्लाह किसी से भी काम, अरे बोलो, ले लेता है। वो मौलाना बैठे हुए अभी हंस रहे हो, एक ही शख्स आया, और जो हमारा टारगेट रहता एक मस्जिद का, एक ही आदमी ने देकर, अरे बोलो, चला गया। तो यारो दोगे तो खुद का भला होगा, सही जगह पैसा लगाओगे तो खुद का भला होगा। तो मैं, मुन्ना भाई है और अपने 2-3 साथी, अपने जो ट्रस्टी है ना, आप लोग गेट पे खड़ रहो, आप ज़्यादा से ज़्यादा पावती फाड़ना और ज़्यादा से ज़्यादा देना, और जो जमीयत की जो पावती है ना, मैं 500-200 की नहीं फाड़ता,
क्योंकि वो पावतियाँ कम रहती है और टारगेट हमको बड़ा रहता है। तो मैं जमीयत की पावती 5000 के ऊपर की फाड़ता हूँ, 5000 के नीचे फाड़ना है तो आप मेरा हमारा जो मदरसा है फाउंडेशन है, आप उसकी मदद करो, करेंगे इंशाल्लाह। चलो एक बार फिर ज़ोर से दुरूद शरीफ। اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب بالآخرة مولا ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرما میرے مولا ہم سب کی تمام خطاؤں کو تمام لغزشوں کو معاف فرما رب دو جہاں رات کے اندھیرے میں دن کے اجالے میں میرے مولا جانے میں انجانے میں جو کچھ بھی چھوٹے بڑے گناہ ہو چکے ہیں میرے مولا محض اپنے فضل سے اپنے کرم سے معاف فرما میرے مولا تیری محبت تیرا پیار تیرا عشق تیری دوستی ہم سب کو نصیب فرما میرے مولا تیرے نبی کا سچا عشق تیرے نبی کی سچی محبت ہم سب کو نصیب فرما میرے مولا تیرا بڑا احسان تیرا بڑا انعام تو نے اس سال کا رمضان دے دیا میرے مولا اس سال کی شب قدر بھی ہمیں نصیب فرما اس سال کی لیلۃ الجائزہ بھی ہمیں نصیب فرما اور اس سال کا عید کا خوشیوں کا مغفرت کا دن بھی ہم سب کو نصیب فرما میرے مولا ہمارے جو رشتہ دار کورونا کی وجہ سے یا کسی اور بیماری میں یا ایسے ہی مرض طبعی مرض میں دنیا سے جا چکے ہیں میرے مولا جتنے ہمارے رشتہ دار دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت کے فیصلے فرما میرے مولا ان کی قبروں کو نور سے منور فرما انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما میرے مولا ہمیں بھی جب تک زندہ رکھ میرے مولا ہمیں بھی جب تک زندہ رکھ اسلام پر زندہ رکھ اور موت دے میرے مولا تو ہم سب کو ایمان والی کلمے والی موت نصیب فرما میرے مولا یہ ملک بڑا پیارا ملک ہے سینکڑوں ہزاروں سال سے تیرے تمام بندے یہاں پر بڑی محبت کے ساتھ رہتے چلے آ رہے ہیں لیکن میرے مولا ایسا لگتا ہے کہ ان 7 سالوں میں کسی بڑے شیطان کی نظر اس کو لگ گئی میرے مولا یہاں پر نفرتیں پھیل رہی ہے دنگے فساد پھیل رہے ہیں اہل ایمان کو مارا جا رہا ہے ان کی دکانوں مکانوں کو آگ لگائی جا رہی ہے نفرتوں کا ماحول دشمنی کا ماحول بنایا جا رہا ہے میرے مولا کسی بڑے شیطان کی اس ملک کو نظر لگ گئی ہے خداوندہ ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما میرے مولا ظالموں کے ظلم سے قاتلوں کے قتل سے شریروں کی شرارت سے فتنوں کے فتنے سے میرے مولا ہمارے اس پیارے ملک کی حفاظت فرما میرے مولا ہزاروں لاکھوں اہل ایمان لاکھوں مسلمان مارکیٹ میں دکانیں کھول کر بیٹھے ہیں کوئی کپڑے بیچ رہا ہے کوئی جوتے چپل بیچ رہا ہے کوئی کسی طریقے سے اپنا کاروبار دکان مکان لے کر مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہے میرے مولا شریر اہل ایمان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں ایمان والوں کو نشانہ بنا رہے ہیں میرے مولا تو ایمان والوں کی فیکٹریوں کی ان کی دکانوں کی ان کے کاروبار کی ان کے مکانوں کی اہل ایمان کے جان و مال کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما میرے مولا تمام مومنین کے جان و مال کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما میرے مولا ہم سب کو حلال روزی نصیب فرما حرام لقموں سے ہم سب کی اور پوری امت کی حفاظت فرما میرے مولا مسلمانوں میں اتحاد نصیب فرما اتفاق نصیب فرما اور ہر قسم کے لڑائی جھگڑے سے مسلمانوں کی حفاظت فرما میرے مولا ایک دوسرے کا احترام کرنے والا بنا دے ایک دوسرے کی عزت کرنے والا بنا دے میرے مولا چھوٹوں کو بڑوں کی عزت کرنے والا اور بڑوں کو چھوٹوں سے پیار کرنے والا بنا دے میرے مولا ہمارے گھروں میں سکون نصیب فرما سچا سکون نصیب فرما ہمارے گھروں میں سچا سکون نصیب فرما اور لڑائی جھگڑے سے ہر طرح کے لڑائی جھگڑے سے ہم سب کی حفاظت فرما میرے مولا تو ہماری ساری ضرورتوں کو جانتا ہے تجھے سنانے کی بتانے کی کوئی ضرورت نہیں میرے مولا غیب سے ہماری ہر ضرورت کے مکمل ہونے کا انتظام فرما میرے مولا مدارس کی مراکز کی مساجد کی خانقاہوں کی اور علماء کی حفاظت فرما
मेरे मौला इस वक्त मुल्क में बड़ा जुल्म का दौर चल रहा है मेरे मौला, कोई बोलने को भी तैयार नहीं, ऐसे हालात बना दिए गए कि हर शख्स अपने आप को महफूज और सेफ रख रहा है, कोई बोलने को भी तैयार नहीं मेरे मौला, बस जो चंद हैं बोलने वाले मेरे मौला, इन बोलने वाले उलमा की हिफाजत फरमा, खास तौर से मेरे मौला हुकूमत की, हुकूमत की खबीस नजरों से उलमा की हिफाजत फरमा मेरे मौला। मेरे मौला हमें मांगना नहीं आता, मांगने का ढंग और तरीका भी नहीं आता, क्या मांगना ये भी हमको नहीं मालूम मेरे मौला, बस जो याद आ गया वो मांग लिया, जो मांग लिया मेरे मौला वो भी हमें नसीब फरमा, जो मांगने से रह गए वो भी हमें नसीब फरमा, हमारी तमाम दुआओं को अपने फजल से करम से कबूल फरमा। सल्लल्लाहु अला नबील करीम वाला आलिही वसहबी अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। भाई एक बात सुने, जो गरीब है, गरीब यह ना सोचे कि मैं तो 500 नहीं दे सकता, लेकिन गरीब के पैसे अल्लाह के यहाँ बड़ी कदर रखते हैं, 10 रुपये भी आप दे सकते हैं। तो हर शख्स, मेरी तमन्ना है कि आज हर शख्स चाहे वो 10 रुपये देने की ताकत रखता हो, वो 10 रुपये भी डाल कर जाए। ये लोगों कौन मक्तल से सरापा खंदजन आया, जो इस अंदाज से बांधे हुए सर से कफन आया। उड़ा दो खाक दुश्मन पर कि सालिम जान मन आया, बिठा दो दाग बातिल पर कि अब बातिल शिकन आया।